Madam Speaker, on this auspicious day of Vasant Panchami, I rise to present a budget for 2017-18. Spring is a season of optimism. I extend my warm greetings to everybody on this occasion. Madam Speaker, our government was elected amidst huge expectations of the people. The underlying theme of countless expectations was good governance. The expectation included burning issues like inflation and price rise, corruption in day and today transaction, and crony capitalism. There was also an expectation from a major change in the way the country's natural resources were allocated, processed, and deployed. In the last 2.5 years, it has been our mission to bring a transformative shift in the way our country is governed. We have moved, Madam, from a discretionary-based administration to a policy and system-based administration. From favoritism to transparency and objectivity in decision-making. From blanket and loose entitlements to targeted delivery. And from an informal to a formal economy. Inflation, which was in double digit, has been controlled. Sluggish growth has been replaced by high growth, and a massive war against black money has been launched. We have worked tirelessly on all these fronts and feel encouraged by the unstinted support to the people by our initiatives. The government is now seen as a trusted custodian of public money. I take this opportunity to express our gratitude to the people of India for their strong support. We shall continue to undertake many more measures to ensure that the fruits of growth reach the farmers, the workers, the poor, the scheduled caste and the scheduled tribe, women and other vulnerable sections of our society. Our focus will be on energizing our youth to reap the benefits of growth and employment. Madam Speaker, I am presenting this budget when the world economy faces considerable uncertainty in the aftermath of the major economic and political developments during the last 1 year. Nevertheless, the International Monetary Fund estimates that the world GDP will grow by 3.1% in 2016 and 3.4% उन्नत अर्थव्यवस्था वाले देशों में विकास की दर 1.6% से 1.9% के बीच और उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों में 4.1% से 4.5% के बीच होने की आशा है। मौजूदा संकेतकों के अनुसार कुछ बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देशों में वृहत आर्थिक नीति के अधिक विस्तृत रूप में होने की आशा है। वर्ष 2016 में तुलनात्मक रूप से निम्न प्रदर्शन के बाद अनेक उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों में विकास की गति के वर्ष 2017 में फिर से पटरी पर आ जाने की आशा है। ये सभी बातें आगामी वर्ष के लिए भरपूर संभावनाएं प्रस्तुत करने वाले सकारात्मक संकेत हैं। तथापि उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों के सामने तीन प्रमुख चुनौतियां बनी हुई हैं। पहली, अमेरिकी फेडरल रिजर्व द्वारा की गई मौजूदा आर्थिक नीतिगत व्यवस्था, जिसमें इसने वर्ष 2017 में नीति दरों में एक से अधिक बार वृद्धि करने की मंशा जाहिर की है कि उसके कारण उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों में पूंजी के अंतर्वाह में कमी आएगी और पूंजी के देश से बाहर जाने की गति तेज होगी। दूसरी, वस्तुओं के मूल्य विशेषकर कच्चे तेल के मूल्यों में अनिश्चितता बनी हुई है और इसके कारण उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों की राजकोषीय स्थिति प्रभावित हुई है। तथापि उम्मीद यह है कि इसमें कोई वृद्धि होती है तो शेल गैस और तेल उत्पादकों की तत्काल प्रतिक्रिया के कारण तेल के मूल्य प्रभावित होंगे, इससे कच्चे तेल और पेट्रोलियम के मूल्यों में कमी आएगी। तीसरी, विश्व के अनेक हिस्सों में संरक्षणवाद के लिए दबाव में निरंतर वृद्धि होने के कारण वस्तुएं, सेवाएं और लोगों के वैश्वीकरण से दूर जाने के घटनाओं में वृद्धि होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। इस घटनाक्रमों के कारण भारत सहित उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले अनेक देशों से निर्यात पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है। इन सभी घटनाओं के बीच भारत विश्व के आर्थिक परिदृश्य में एक चमकते हुए सितारे के समान खड़ा है। भारत की वृहत आर्थिक स्थिरता इसकी आर्थिक सफलता पर का आधार बना हुई है। सीपीआई मुद्रास्फीति जुलाई 2016 में 6% से घटकर दिसंबर 2016 में 3.4% रह गई है। इसके भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा अधिदेशित
2% से 6% की रेंज के भीतर बने रहने की आशा है। अनुकूल मूल्य स्थितियां विवेक सम्मत बृहत आर्थिक प्रबंधन को दर्शाती है, जिसके परिणाम स्वरूप कृषि उत्पादन विशेषकर दालों के उत्पादन में तेजी आई है। भारत का चालू घाटा पिछले वर्ष के सकल घरेलू उत्पाद के लगभग 1% से घटकर वर्ष 2016-17 के पूर्वार्ध में सकल घरेलू उत्पाद का 3.3% रह गया है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पिछले वर्ष की पहली छमाही के 1.07 लाख करोड़ से बढ़कर 2016 के पूर्वार्ध में 1,45,000 करोड़ हो गया है। इसमें वैश्विक स्तर पर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के अंतर्वाह में 5% की कमी आने के बावजूद हमारे देश में 36% की वृद्धि दिखाई देती है। 20 जनवरी 2017 की स्थिति के अनुसार हमारा विदेशी मुद्रा भंडार 361 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है, जो लगभग 12 महीने तक आयात के लिए एक आसान कवर निरूपित करता है। सरकार अर्थव्यवस्था के सार्वजनिक निवेश संबंधी जरूरतों से समझौता किए बिना राजकोषीय समेकन के पथ पर निरंतर आगे बढ़ रही है। विदेशी मोर्चे पर भारतीय अर्थव्यवस्था ने FCNR जमा राशियों की निकासी, अमरीकी चुनावों के कारण बनी अस्थिरता की स्थिति और फेडरल रिजर्व द्वारा ब्याज दरों में वृद्धि किए जाने सहित अनेक आघातों को सफलतापूर्वक सहन किया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा लगाए गए एक पूर्व अनुमान के अनुसार वर्ष 2017 में भारत की एक तेजी से विकसित हो रही प्रमुख अर्थव्यवस्था बनने की आशा है। पिछले 2 वर्षों के दौरान जारी अनेक वैश्विक रिपोर्टें मूल्यांकनों से ज्ञात होता है कि भारत ने अपनी नीतियां पद्धतियां एवं आर्थिक दिशा में उल्लेखनीय सुधार किया है। विश्व बैंक की डूइंग बिजनेस रिपोर्ट, अंकटाइड की वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2016, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 2015-16 की ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट और अनेक अन्य रिपोर्टों से इस बात का पता चलता है कि भारत विश्व में 6ठा सबसे बड़ा विनिर्माणकारी देश बन गया है। पिछले 9वें स्थान पर था, अब हमारे देश को वैश्विक विकास के प्रेरक के रूप में देखे जाने लगा है। पिछले 1 वर्ष के दौरान हमारे देश में अनेक ऐतिहासिक प्रभावपूर्ण आर्थिक सुधार और नीतिगत निर्णय किए गए हैं। वास्तव में भारत रूपांतरणकारी सुधार कार्य को करने वाले बहुत थोड़े देशों के समूह में शामिल था। 2 अत्यधिक महत्वपूर्ण नीतिगत पहल अर्थात GST के लिए संविधान संशोधन बिल को पारित करना और संसद में लागू किए जाने की दिशा में कार्य करना, उच्च मूल्य वर्ग के बैंक नोटों का विमुद्रीकरण, विकास की गति में तेजी लाना, प्रतिस्पर्धा, अप्रत्यक्ष कर को सरल बनाना, इस प्रक्रिया में अधिक पारदर्शिता लाने के संदर्भ में हमारी अर्थव्यवस्था के लिए GST के लाभों पर संसद के दोनों सदनों में व्यापक विचार विमर्श किया जा चुका है। मैं संविधान संशोधन विधेयक को सर्वसम्मति से पारित किए जाने के लिए दोनों सदनों के सभी सदस्यों को धन्यवाद देता हूं। मैं संबंधित सभी समस्याओं को GST काउंसिल में समाधान कराने के लिए राज्य सरकारों को भी धन्यवाद देता हूं। उच्च मूल्य वर्ग के बैंक नोटों का विमुद्रीकरण गत 2 वर्षों के दौरान हमारी सरकार द्वारा किए गए अनेक उपायों में शामिल है। यह एक साहसिक एवं निर्णायक उपाय है। अनेक दशकों से कई लोगों के लिए कर वंचना उनकी जीवन शैली में शामिल हो गई है। इसी कारण जनता के व्यापक हितों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। इसके फलस्वरूप कर वंचना करने वाले लोगों में अनुचित संपन्नता बढ़ी है। निर्धन एवं सुविधाहीन लोगों के लिए परेशानियां पैदा हुई। इसके कारण एक समानांतर अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ है, जो किसी भी समावेशी विकास की दिशा में आगे बढ़ने वाले समाज के लिए अस्वीकारी है। विमुद्रीकरण द्वारा एक नए क्षितिज का कारण निर्माण हुआ है, जिससे सकल घरेलू उत्पाद के विकास की दर तुलनात्मक रूप से अधिक होगी, अर्थव्यवस्था अधिक स्वच्छ वास्तविक होगी। यह कार्य भ्रष्टाचार, कालाधन, जाली करेंसी, आतंकवादी गतिविधियों के वित्त पोषण को समाप्त करने के लिए हमारी सरकार द्वारा किए गए संकल्प का एक हिस्सा है। अन्य सभी सुधारों के समान ही स्पष्ट है कि ये उपाय भी स्थापित व्यवस्था के लिए कष्टकारी सिद्ध होगा, क्योंकि इसमें वर्षों चली आ रही स्थिति में बदलाव लाने पर विचार किया गया है। यदि नई मुद्रा को बाजार में लाने की अवधि के दौरान मुद्रा की कमी के कारण आर्थिक क्रियाकलापों में कोई व्यवधान आया तो उम्मीद है कि इसके कारण अर्थव्यवस्था पर केवल एक क्षणिक प्रभाव पड़ेगा। मुझे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा कही गई यह बात याद आती है कि सही उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किया गया कार्य कभी भी विफल नहीं होता। विमुद्रीकरण से संसाधन के कर वंचकों से सरकार को अंतरित होने में सहायता मिली है तथा सरकार इन संसाधनों का प्रयोग निर्धनों और वंचित वर्गों के कल्याण के लिए कर सकती है। बैंकों की कम ब्याज दरों पर ऋण देने की क्षमता में वृद्धि होना तथा समाज के सभी तबकों द्वारा काफी अधिक संख्या में डिजिटलाइजेशन को अपनाना इसका साक्षी है। हम
इस बात को महसूस करते हैं कि विमुद्रीकरण तथा जीएसटी जो हमारी सरकार को तीसरी रूपांतरकारी उपलब्धि अर्थात जीएम परिकल्पना पर आधारित है का हमारी अर्थव्यवस्था तथा हमारे लोगों के जीवन पर युगांतरकारी प्रभाव पड़ेगा। इसका बहुत ज्यादा प्रभाव हमारे प्रभाव जीवन पर पड़ेगा। माननीय अध्यक्ष महोदया, हम वृद्धि एवं विकास के मार्ग के एक अत्यधिक महत्वपूर्ण मोड़ पर खड़े हैं। न थम जाइए आप, जो बात नहीं है उसे अपनाइए आप। डरते हैं नई राह पे क्यों चलने से, हम आगे आगे चलते हैं, आइए आप।